हेलो मिस्टर रिंकू, प्लीज पिक अप द कॉल। रिंकू जी, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं। कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कीजिए। प्लीज पिक अप द कॉल मिस्टर रिंकू। रिंकू जी, आप किस काम में व्यस्त हैं? कृपया करके फोन उठाइए और बात कीजिए। प्लीज पिक अप द कॉल मिस्टर रिंकू। आपके चाहने वाले का कॉल आया है, जल्दी से फोन उठाइए और बात कीजिए।